हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज आपको हम बताने वाले हैं कि वॉशिंग मशीन का स्पिन बहुत ज़्यादा आवाज़ क्यों कर रहा है, क्यों डिसबैलेंसिंग हो जाता है, क्यों डग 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 की आवाज़ आती है। तो आज आपको हम बताने वाले हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है। ये देखिए स्पिन है, ये देखिए बहुत ज़्यादा स्पिन देखिए दाईं ओर झुका हुआ है। तो बंद करके हम अब देखते हैं। ये देखिए कितना तिखा स्पिन चल रहा है। कपड़े का लोड पड़ने पर डग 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 की आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज आने लग रही है। ऐसे चलने पे उतनी आवाज़ तो नहीं कर रहा है, लेकिन देखिए तिखा डिसबैलेंसिंग बहुत ज़्यादा चल रहा है। कपड़े का लोड डालने पर बहुत ज़्यादा आवाज़ आने लग रही है, बहुत ही ज़्यादा डग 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 आवाज़ कर रहा है। ये देखिए कितना तिखा है, बहुत ही ज़्यादा डिसबैलेंसिंग है। ये देखिए कितना लटका हुआ ड्रम है। तो आइए हम इसको पीछे से पूरा खोल लेते हैं। पीछे से ढक्कन खोलने के बाद हम चेक करते हैं कि आखिर दिक्कत कहाँ से आ रही है। तो सबसे पहले सारी पेचें खोल लेंगे। ये देखिए स्पिन मोटर है हमारी। देखिए स्पिन मोटर काफ़ी भीगी हुई है। ये देखिए पानी यहाँ से लीक कर रहा है हल्का हल्का। या तो बफर फट गया है या फिर बूस्ट कट गया है, ये दोनों ही कारण होता है इसमें। तो आइए हम खोल लेते हैं ड्रम को। देखिए कुछ इस तरीके से ड्रम खुलेगा। ये देखिए 3 इंच लेकर कुछ इस तरीके से ड्रम खुलेगा। खोलने के बाद ड्रम को निकाल कर हम बफर चेक कर लेंगे अच्छे से। आइए अब ड्रम निकालते हैं। ये देखिए स्पिन का ये ड्रम है। अब इसको हल्का हल्का घुमा करके निकाल लेंगे ड्रम को बाहर। ये देखिए इसका बफर ही पूरा फट चुका है। बहुत ज़्यादा कपड़े की लोड डालने की वजह से इसका बफर फट गया है। देखिए कितना ज़्यादा फट गया बफर। बहुत ज़्यादा कपड़े का लोड डालने की वजह से बफर फट जाता है। ये 7 किलो की मशीन होती है, इस पर कम से कम कपड़ा डालेंगे तो ठीक रहेगा। बहुत ज़्यादा कपड़ा डालने की वजह से बफर फट जाता है। इसको देखिए बफर को निकाल लेंगे बाहर। ये देखिए कितना ज़्यादा बफर फट चुका है। तो इसमें हम एलजी का नया बफर लगा देंगे, तो फिर हमारा डिसबैलेंसिंग सारी आवाज़ें स्पिन की ख़त्म हो जाएगी।